तो देखिए दोस्तों, मेरा मैगी बन के तैयार हो चुका है। तब जा रहा हूँ मैं प्लेट पर निकालने के लिए इसको। तो गैस को बंद करता हूँ यहाँ से। अब प्लेट में निकालता हूँ और दिखाता हूँ आप लोगों को प्लेट में मेरा कैसा मैगी दिख रहा है। तो चलिए दोस्तों, आज बिना टमाटर के मैगी बनाते हैं और आप लोग दिखाते हैं कैसे बनता है बिना टमाटर के मैगी। मज़ा आ जाएगा। इतिहास में पहली बार बिना टमाटर के मैगी मैं बनाने जा रहा हूँ। आप लोग गजब का मज़ा आएगा, आप लोग भी ट्राई करिए। चलिए देखिए मैं यहाँ पे कढ़ाई चढ़ा लिया हूँ, तेल डाल दिया हूँ यहाँ पे। और देखिए यहाँ पे मैं प्याज, मिर्च और देखिए यहाँ पे मैगी और यह मैगी मसाला, ये रेड चिली, ग्रीन चिली मसाला ले लिया हूँ, सॉस। और चलिए बनाता हूँ यहाँ पे, आ जाइए। तो देखिए मेरा तेल गर्म हो चुका है। तो मैं इसके अंदर मिर्च और टमाटर तो नहीं डालना है, मिर्च और प्याज दोनों इसके अंदर डाल दिया। तो देखिए मिर्च और प्याज को मैं भून रहा हूँ। अभी थोड़ा सा मैं लाल करूँगा इसको। तो प्याज देखिए लाल हो चुका है थोड़ा सा। तब इसमें मैं मैगी मसाला डाल दूँगा। तो देखिए मैगी मसाला मैं डाल रहा हूँ, दोनों पैकेट मैगी मसाला डाल दूँगा इसमें। तो आप लोग पूरा वीडियो देखिए, लास्ट तक वीडियो देखिए और इस तरीके से मैगी बनाने की तैयारी करिए आप भी। तो देखिए मैं इसमें मैगी मसाला डाल दिया हूँ, थोड़ा सा हल्का से भून रहा हूँ। और थोड़ा सा मैं रेड चिली और थोड़ा सा ग्रीन चिली इसमें मैं डाल दूँगा। थोड़ा टेस्ट मेरा बढ़ जाएगा मैगी का। तो आप लोग भी मैगी जब बनाइए तो उसमें तो रेड चिली, ग्रीन चिली डालिए। और वो टमाटो भी है तो टमाटो केचप भी डाल सकते हैं उसमें। तो अब जा रहा हूँ इसमें पानी डालने के लिए। और उबाल आने देता हूँ। उबाल आएगा तो इसमें मैगी मैं डाल दूंगा। तो ये है मेरा बिना टमाटर का मैगी। तो आप लोग भी अपने घर पे ट्राई करिए। तो देखिए हल्का हल्का उबाल आ चुका है इसमें। तब इसमें मैं मैगी डाल देता हूँ। और इसको 2 मिनट तक उबलने देता हूँ। तब बनने के बाद आप लोग को दिखाता हूँ कैसा मेरा मैगी बना है। आइए देखिए मेरे मैगी में उबाल आ चुका है। कितना अच्छा मेरा मैगी दिख रहा है। अभी बना नहीं है वैसे। तो आप लोग कहाँ से वीडियो देख रहे हैं कमेंट करके बताइए। और किसको किसी मैगी पसंद है वो भी कमेंट करके बताइए। और मेरे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और वीडियो को शेयर करिए ज़्यादा ज़्यादा लोगों को। तो आप लोग बताइए कैसा मेरा मैगी दिख रहा है। तो देखिए दोस्तों, मेरा मैगी बन के तैयार हो चुका है। तब जा रहा हूँ मैं प्लेट पर निकालने के लिए इसको। तो गैस को बंद करता हूँ यहाँ से। अब प्लेट में निकालता हूँ और दिखाता हूँ आप लोगों को प्लेट में मेरा कैसा मैगी दिख रहा है। तो देखिए दोस्तों, मेरा मैगी मैंने निकाल लिया है प्लेट में। अब जा रहा हूँ खाने के लिए। तो आप लोग वीडियो पूरा देख लीजिए। आप लोग वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब करके जाइएगा। तो अभी जा रहा हूँ मैं खाने के लिए। मिलते हैं आप लोग नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय। ध्यान रखिए अपना।